मिट्टी से क्यों खेल रहे हो, पानी से खेलते हैं ना, चलो। मम्मी पानी में डूब जाते हैं। हाँ अक्कू सही कह रहे हो, चलो मिट्टी से ही खेलते हैं, घर बनाते हैं मिट्टी से। मम्मी इसे बनाओ। अरे हाँ अक्कू इससे बनाते हैं, लाओ लाओ। मम्मी ने बनाया। हाँ ये इसमें गीला है। ठीक है अक्कू इससे नहीं बनता, हाथ से ही बनाते हैं।